हेलो फ्रेंड्स, किरण's रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं काढ़ा। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आपसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। एक पतीला या पैन ले लेंगे, उसको हम गैस में रख लेंगे और उसमें 2 कप पानी डालेंगे। 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे। अदरक के टुकड़े को या तो कद्दूकस कर लेंगे या बारीक कूट लेंगे। और गिलोय का भी एक टुकड़ा ले लें आप। इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें या कूट लें अच्छी तरीके से। दालचीनी और छोटी इलायची, इसको भी डाल देंगे। पुदीना, 8-10 तुलसी के पत्ते, इन सबको डालकर हम पानी को 5 से 7 मिनट उबाल लेंगे। 5 से 7 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ग्रीन टी और 1 चुटकी काली मिर्च और इसको हम 2 से 3 मिनट और उबाल लेंगे। 2 से 3 मिनट हो गए हैं और गैस को बंद कर देंगे। इसको हम छान लेंगे। अब हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आप भी इसको ज़रूर बनाएं।